अपना आयुर्वेदिक में आप सभी का स्वागत है। आज हम लता करंज सागर गोटा के बारे में जानेंगे। लता करंज एक अद्भुत चमत्कारी औषधि है। तो चलिए इसके गुण, फायदे और इसे कैसे उपयोग किया जाता है यह जानते हैं। करंज का एक पेड़ और होता है जिसे किसी और वीडियो में दिखाऊंगा। यह लता करंज है, जिसे संस्कृत में लता करंज, पूती करंज, कुबेराक्ष, हिंदी में इसे करंज, करंजवा, कट करंज, कंजा, कट कलेजा, बंगाली में इसे कांटा करंज, नाटा करंज, मराठी में इसे सागर गोटा, गजर घोटा, गुजराती में इसे कांचका, काक, तेलुगु में गच्चकाय, अंग्रेजी में इसे फीवर नट, फिजिक नट, लैटिन में कैसेलपिनिया बोंडुसेला के नाम से जाना जाता है। लता करंज एक सदाबहार 12 पौधा है। लता करंज का पौधा लगभग पूरे भारत में पाया जाता है। यह एक बेल की तरह दिखने वाला झाड़ी नुमा पौधा है। किसी पेड़ का सहारा मिल जाने पर 30 से 40 फुट ऊंचा हो जाता है। इसका पौधा संपूर्ण कांटेदार होता है। इसके पत्ते कुछ इस तरह एक डंडी में 6 से 8 जोड़ी में देखने को मिलता है। इसके पत्रदंड के पास जो कांटा होता है वो टेढ़ा होता है। फूल लंबे मंजरियों में पीले रंग का होता है। इसके फूलों में कांटे नहीं होते हैं। लता करंज का सबसे बड़ा पहचान इसके फलों से होता है, जो पूरी तरह से कांटेदार कांटों से ढका होता है। इसके फलों में 2 बीज होते हैं, किसी किसी में 1 बीज भी होते हैं। देख लीजिए और पहचान लीजिए। आशा है अब तक आप पहचान लिए होंगे। तो चलिए इससे होने वाले फायदे को जानते हैं। लता करंज उष्ण, रुक्ष, बल्य, ज्वरहर, शोथन, स्तंभन, रक्त स्तंभक, वेदनाहर एवं कृमिघ्न। इसका उपयोग विषम ज्वर, सूतिका ज्वर, शूल, श्वास, वात विकार, चर्म रोग, शोथ एवं व्रण आदि में किया जाता है। इसी तरह पेड़ पौधे की जानकारी, आयुर्वेदिक जड़ी बूटी के फायदे और उपयोग जानने के लिए अपना आयुर्वेदिक चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे नए वीडियो आप तक आसानी से पहुंचता रहे। मुंह से बदबू आता हो, पायरिया हो गया हो, लता करंज का दातुन करने से पायरिया ठीक होता है। खांसी आता हो तो इसके पत्तों को कूट पीसकर 10 ml रस निकाल लें। उसमें 2-3 काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर शाम को चाटने से खांसी में लाभ होता है, ठीक होता है खांसी। सूखी खांसी के लिए 1 से 2 बीजों की गिरी को कूटकर पानी में उबालकर काढ़ा बना ले। इस काढ़े को सुबह शाम पिलाने से सूखी खांसी ठीक होता है। इसके जड़ के रस से घाव धोने से घाव ठीक होता है। धातु रोग, वीर विकार, शीघ्र पतन, स्तंभन शक्ति बढ़ाने में इसका उपयोग किया जाता है। धातु रोग, वीर विकार, शीघ्र पतन में इसके बीजों को आग में या तवे पर भूनकर गिरी निकाल के चूर्ण बना ले। आधा से 1 ग्राम चूर्ण सुबह शाम खाने से धातु रोग, शीघ्र पतन ठीक होता है और बल शक्ति बढ़ता है। स्तंभन शक्ति बढ़ाने के लिए सहवाग से आधा 1 घंटा पहले इसके पत्तों का स्वरस हाथ पैर के तलुए पर मसल लेने से स्तंभन शक्ति बढ़ता है। दर्द में इसके बीजों को पीसकर एरंड के तेल में मिलाकर दर्द वाले जगह पर बांधने से दर्द ठीक होता है। लता करंज के बीज का चूर्ण एरंड के पत्तों पर डालकर हार्निया, अंडवृद्धि, अंडशोथ पर बांधते हैं और चूर्ण आधा से 1 ग्राम खाने से फायदा होता है। चेहरे पर कील मुहासे के दाग पर लता करंज के बीज का तेल लगाने से लाभ होता है। लता करंज के पत्तों का स्वरस स्लीपर, हाथी पांव, हाथी पैर रोग में लाभदायक है। बुखार, मलेरिया, वायरल बुखार, हर तरह के बुखार में उपयोगी है। लता करंज के बीजों को भूनकर इसके गिरी का चूर्ण आधा से 1 ग्राम थोड़ा सा काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर खाने से बुखार ठीक होता है। लता करंज हमारे शरीर के लिए बहुत उपयोगी जड़ी बूटी है। इसका उपयोग करके हम कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं।
उदर कृमि, पेट में छोटे छोटे कीड़े हो जाने पर भुने हुए लता करंज की गिरी 1 ग्राम और पलाश बीज का चूर्ण 2 रत्ती मतलब 1 ग्राम का चौथाई हिस्सा पानी या गुड़ के साथ देने से पेट के कीड़े निकल जाते हैं। गुल्म वायुगोला, पेट में गैस होने पर भुने हुए लता करंज के गिरी का चूर्ण आधा से 1 ग्राम थोड़ा सा लौंग का चूर्ण मिलाकर खिला देने से वायुगोला गैस में फायदा होता है। इसके पत्ते का रस पेट में लगाने से भी फायदा होता है। फोड़े फुंसी, चर्म रोग पर इसके बीजों को तेल में अच्छी तरह से पकाकर तेल को लगाने से फोड़े फुंसी और चर्म रोग ठीक होता है। अफारा, अपचन, उदरसूल, खाना बराबर न पचना, पेट में दर्द रहता हो, इसके लिए लता करंज के बीज रामबाण औषधि हैं। इसके बीजों को सेक कर गिरी निकाल लें, उसमें उतना ही काला नमक मिलाकर 1 से 1.5 ग्राम रोज खाने से पेट दर्द, अपचन, गैस ठीक होता है। पुराने दस्त में पेचिश, आंव आता हो, पेट में दर्द रहता हो, थोड़ा थोड़ा दस्त होता हो, तो सेके हुए लता करंज के बीजों की गिरी, सेका हुआ जीरा और सौंफ तीनों समभाग मिलाकर चूर्ण बना लो। दिन में 2 से 3 बार 3-3 ग्राम चूर्ण पानी, मट्ठे, छाछ या शहद के साथ लेते रहने से थोड़े ही दिनों में आमाशय, लीवर मजबूत बनने से यह परेशानी दूर हो जाता है। आयुर्वेद ग्रंथों के अनुसार लता करंज बीजों की गिरी आधा से 1 ग्राम के मात्रा में लेना चाहिए। जड़ पत्ते का सोरस 10 से 20 ml तक लेना चाहिए। यह मात्रा बड़ों का है। यह महत्वपूर्ण जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने मित्रों को शेयर करें, जिससे यह जानकारी, इससे होने वाले फायदे उन्हें भी पता चल सके। और अभी तक आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लो। फिर मिलेंगे किसी और पौधे जड़ी बूटी के जानकारी के साथ। जय गुरुदेव, जय हिंद।